दोस्तों, ये छपरी हार्वेस्टर वाला इस स्वराज ट्रैक्टर को टोचन में हराकर गुरुवीर के जोन डियर ट्रैक्टर से टोचन करता है और गुरुवीर को टोचन में हराकर बोलता है कि मैं असली टोचन किंग हूँ। फिर रोहित देशवाल को बोलता है कि तेरे ट्रैक्टर में दम है तो मेरे हार्वेस्टर से टोचन करके दिखा। तभी रोहित देशवाल बोलते, आप सब वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लो ताकि मैं पूरी पावर दिखा सकूं। ये लो, टोचन किंग ने तो हार्वेस्टर की रेल बना दी।